Hello students, I am Jayashree Miss. Now today I am going to start the 14B exercise linear equations. Now first sum, 15 less than 4 times a number is 9. Find the number. So just let the required number be x. Right? Now 15 less than the number. Less than means minus, and it is a 4 times a number. So 4 times a number means 4 times means it is 4x. So 15 less than, so 4x minus 15 is equal to 9. 15 less than 4 times a number, 4 times is 4x is equal to 9. Now 4x is equal to minus 15, ye bade jayega, to plus 50 ho jayega, 9 plus 15. So 4x is equal to 24. Then x is equal to 24 upon 4. Cutting, then the number is 6 is the answer. Then the required number is 6. First sum done. Then second sum. Now second. Second. If Megha's age is increased by 3 times her age, the result is 60. Find the age of the Megha. So look, let Megha's age be x, x years. अभी क्या बोला इसमें कि Megha's age is increased by 3 times her age. The 3 times means कितना? 3 times age then equal to 3 years. 3x क्या आएगा? 3x years. Now according to the question, Megha's age is increased by 3 times her age. ये मेगा की एज है और इंक्रीज इज प्लस 3 टाइम्स द एज इन 3x इज इक्वल टू 60. राइट, तो 3x प्लस x प्लस 3x इज इक्वल टू 4x. 4x इज इक्वल टू 60, द x इज इक्वल टू 60 अपॉन 4. 4 वन सा 4, 15 सा. तो आंसर मेगास एज इज इक्वल टू 15 इयर्स. क्या आएगा? 15 इयर्स इज द आंसर. मेगास एज इज 15 इयर्स. मेगास एज इसमें इंक्रीज बाय 3 टाइम्स हर एज. तो पहले मेगा से एक्स ईयर्स, 3 टाइम्स 3x, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इंक्रीज, इंक्रीज मींस प्लस, द मेगा से 3 टाइम्स एज प्लस इक्वल टू 60. सेकंड सम डन. नाउ थर्ड. थर्ड सम नेक्स्ट. 28 इज लेस देन 4 times a number, let we find the number. So let the required number is equal to x. Abhi kya bole, 28 is 12 less than 4 times a number. So 4 times a number means of number is equal to 4x. Abhi 12 less than means 4x minus 12. Is equal to 28, right? 4x less than means minus, so 4x minus, so 12 less than 4 times number. So 4 times number कितना है? 4x less than minus. Minus 4x minus 12 is equal to 28. अभी 4x is equal to 28 plus minus का इधर plus रहेगा, plus 12. तो 4x is equal to 40. Then x is equal to 40 upon 4. The answer is 10. The required number is 10. Next. Question number fourth. Now question number four. Five less than the 3 times the number is minus 20. Find the number. So let the required number be x. Abhi isme 3 times the number. 3 times the number is equal to 3x. अभी 5 less than means minus, तो 3x minus 5 is equal to minus 20. तो अभी ये minus 5 ये बच जाएगा, तो plus 5 जाएगा, तो minus 20 plus 5, तो 3x is equal to minus 15, x is equal to minus 15 upon 3, 3 1s are 3 5s are, is equal to minus 5. तो required number is minus 5. Then fifth question. Thank you.
fifth one, 15 more than 3 times Nitu's age is same as 4 times of her age. Find the old age. तो मेरा लगो let Nitu's age is equal to x years, right? अभी इसमें क्या बोला है कि 15 more than 3 times Nitu's age. तो 3 times of Nitu's age is equal to 3x years. 15 more than 3x plus 15 is equal to कितना बोला है? Is equal to same as 4 times her age. 4 times is 4x. 4 times her age. तो अभी ये 15 is equal to ये 3x ये बाजू जाएगा. तो क्या हो जाएगा? Minus. Minus इधर plus का minus हो जाएगा. तो 15 is equal to x. तो लगभग नीतू's age is equal to 15 years. क्या आएगा? 15 years. Nitu's age. तो Nitu से 3 times the number 15 less than. Right. Next. Fifth sum. Now sixth. A number decreased by 30. Is same as 14 decrease by 3 times the number. Find the number. तो लखनऊ let the required number equal to x. Now the number decrease by 30. Decrease by 30 means x minus 30. Is same as 14 decrease by 3 times the number. तो पहला नंबर नंबर ये द नंबर डिक्रीज बाय 30 तो क्या आएगा? एक्स माइनस 30. अभी सेकंड से हम इसको कहेंगे कि 14 डिक्रीज बाय 3 टाइम्स नंबर. 14 डिक्रीज बाय 3 टाइम्स नंबर. तो क्या आएगा? 14 डिक्रीज 14 पहले लिखिएगा माइनस 3 टाइम्स नंबर ये 3x. तो x माइनस 30 इज इक्वल टू 14 माइनस 3x. तो नंबर डिक्रीज बाय 30 एंड 14 डिक्रीज बाय 3x. 3 टाइम्स द नंबर. तो अभी x माइनस 3x ये बाजू लेंगे तो प्लस 3x हो जाएगा. 14 और माइनस 3 प्लस 30 4x इज इक्वल टू 44. x इज इक्वल टू 44 अपॉन 4. तो आंसर इज 11. तो रिक्वायर्ड नंबर इज 11. नाउ सेवन क्वेश्चन. सेवन क्वेश्चन. ए सैलरी इज सेम एज 4 टाइम्स द बी सैलरी. इफ टुगेदर दे अर्न रुपीज 375 मंथली, फाइंड द सैलरी ऑफ ईच. अभी इसमें क्या बोला है कि ए की सैलरी है ये बी की सैलरी से 4 टाइम्स है. तो हम लोग पहले क्या बी की सैलरी को एक्स लेंगे ना. तो लेट तो बी सैलरी इक्वल टू एक्स रुपीज एक्स. तो ए की सैलरी कितनी है? 4 टाइम्स है. तो एस सैलरी इज इक्वल टू 4x, राइट. तो अभी इसमें क्या बोला है क्वेश्चन में कि दोनों का अगर प्लस करेंगे तो 3750. तो अभी दोनों की सैलरी का प्लस करेंगे. एक्स प्लस 4x इक्वल टू 3750. तो एक्स प्लस 4 कितना आएगा? 5x इक्वल टू 3750. एक्स इज इक्वल टू 3750 अपॉन 5. एक्स इज इक्वल टू 3735 750. एक्स इज इक्वल. तो लगभग बी की सैलरी कितनी है? रुपीज 750 एंड ए सैलरी इज इक्वल टू 4 टाइम्स थी ना ए की सैलरी. तो 4 इंटू 750 तो कितनी आएगी? 4 इंटू 750 रुपीज 3000, राइट. तो पहले बी की सैलरी को एक्स लेने का और 4 टाइम्स है ए की सैलरी. तो ए की सैलरी कितनी है? 4x. दोनों का टोटल कितना है सैलरी का टोटल? दिस वन
वी विल फाइंड दिस एक्स इज इक्वल 750 एक्स कितना है बी की सैलरी है तो बी की सैलरी 750 ए की सैलरी 4 * 7 वो 4 मल्टीप्लाई बाय 750 से 3000 नाउ मूव ऑन टू 8th क्वेश्चन नाउ सेपरेट 178 इनटू टू पार्ट्स एक नंबर है उसको दो पार्ट में डिवाइड करने का है सो दैट फर्स्ट पार्ट इज 8 लेस देन ट्वाइस द सेकंड पार्ट तो अभी एक नंबर कितना है 178 राइट तो लेट फर्स्ट पार्ट कितना है एक्स है फर्स्ट पार्ट इज इक्वल टू एक्स तो सेकंड पार्ट क्या आएगा 178 माइनस एक्स बराबर अभी क्या पूछा है कि फर्स्ट पार्ट इज इक्वल टू फर्स्ट पार्ट ले एक्स इज इक्वल टू 8 लेस देन ट्वाइस ऑफ द सेकंड पार्ट 8 लेस देन ले 8 ट्वाइस लेस देन सॉरी तो ट्वाइस 178 माइनस एक्स माइनस 8 ये सेकंड पार्ट है सेकंड पार्ट का ट्वाइस में सी 178 माइनस एक्स लेस देन 8 लेस देन तो ट्वाइस 178 माइनस एक्स माइनस 8 अभी x इज इक्वल टू 8 to the 16 5 3 माइनस 2x माइनस 8 राइट अभी 2x को हम ये वैल्यू ले लेंगे तो x प्लस 2x इज इक्वल टू 356 माइनस 8 तो 3x इज इक्वल टू 3x इज इक्वल टू 4 16 माइनस 8 नहीं 16 माइनस 8 इज 4 348 द नेक्स्ट इज इक्वल 348 अपॉन 3 3 वन 6 तो इस पे क्वेश्चन क्या पूछा था कि व्हाट इज द सेपरेट दिस यस दिस द फर्स्ट पार्ट क्या आएगा फर्स्ट पार्ट इक्वल 116 एंड सेकंड पार्ट 178 में से माइनस कर देगा 116 तो क्या आएगा 62 पहले फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को 178 में से माइनस कर देगा सेकंड पार्ट और वो क्या पूछा है कि दिस वन फर्स्ट पार्ट इज 8 लेस देन ट्वाइस ऑफ द सेकंड पार्ट ट्वाइस कितना है सर ट्वाइस ट्वाइस इज टू टाइम्स देन दिस एट सम डन नाउ नाइन सी नाइन सम सिक्स मोर देन 1/4 ऑफ द नंबर इज 2/5 ऑफ द नंबर लेट द कब फाइंड द नंबर तो लेट द रिक्वायर्ड नंबर इज इक्वल टू एक्स अभी क्या बोले 6 मोर देन 1/4 ऑफ द नंबर मोर देन 1/4 ऑफ द नंबर अभी 1/4 ऑफ द नंबर कितना आएगा 1/4 ऑफ नंबर इज इक्वल टू 1/4 x એટલે x upon 4 आएगा 1/4 और 2/5 ऑफ द नंबर मींस 2/5 ऑफ नंबर 2 upon 5 x એટલે 2x upon 5 क्या आएगा 2x upon 5 तो इसमें क्या पूछा है क्वेश्चन क्या है कि 1/4 ऑफ द 6 मोर देन 1/4 ऑफ द नंबर 6 એટલે x upon 4 plus 6 is equal to 2/5 of the number more than or plus right अभी क्या करना है इसमें तुम लोग को है ना इसमें ये दो मेथड कर सकते हो गाइस 4 एंड 5 का एलसीएम कितना आएगा इसका एलसीएम आएगा 20 तो सबको 20 से मल्टीप्लाई करो मल्टीप्लाई बाय 20 6 मल्टीप्लाई बाय 20 2x upon 5 मल्टीप्लाई बाय 20 4 5 का 4 जा तो 5x प्लस 80 6 टू द 20 120 इज इक्वल टू 8x 4 टू द 8x तो 120 इज इक्वल टू 8x माइनस 5x तो 120 इज इक्वल टू 3x सो x इज इक्वल टू 120 अपॉन 3 x इज इक्वल टू 60
तो द रिक्वायर्ड नंबर इज क्या आएगा 60, इससे आंसर नहीं 40, सॉरी फोर्थ इज द रिक्वायर्ड नंबर इज 40, नाइन्थ सम डन, नाउ 10. The length of the rectangle is twice its width. If the perimeter is 54, find the length. अभी जो इसमें क्या कभी भी है ना कोई भी क्वेश्चन में ना किसी अभी देखो length of the rectangle is twice its width. तो twice its width तो पहले width को x ले लेगा. तो let the width कितनी है x, right? x centimeter. तो length कितनी हो जाएगी twice. ट्वाइस है क्या आएगा 2x सेंटीमीटर. अभी पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का क्या फॉर्मूला है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल इक्वल टू ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ एंड पेरीमीटर इज ऑलरेडी गिवन, विथ इज इक्वल टू x सेंटीमीटर, लेंथ 2x सेंटीमीटर. नाउ पेरीमीटर ऑफ द रेक्टेंगल is equal to l plus b. Now perimeter is given 54 is equal to bracket में 2x plus x 54 upon 2 ये बचो ये multiply तो it will come here divide 2x plus x 3x cutting 27 तो 27 is equal to 3x तो x is equal to 27 upon 3 is equal to 9 centimeter तो width is equal to 9 सेंटीमीटर एंड लेंथ इज इक्वल टू इट इज टू ट्वाइस ट्वाइस मीन्स टू मल्टीप्लाई बाय 9 इज इक्वल टू 18 सेंटीमीटर. दिस इज द आंसर 10 क्वेश्चन. नाउ 11 क्वेश्चन. अ रेक्टेंगल्स लेंथ इज 5 सेंटीमीटर लेस देन ट्वाइस इट्स विड्थ. If the length is decreased by 5 cm and the width is decreased, increased by 2 cm, the perimeter of the resultant rectangle is 74, find the length. So first of all, twice its width. To let the width is equal to x cm. कभी भी कोई भी ऐसा लिखा लिखा रहेगा ना कि length is twice its width, तो width को x लेगा. Then x length is equal to कितना आएगा 5 cm less than twice its width, 2x minus 5. इसमें क्या बोला कि लेंथ इज डिक्रीज बाय 5 सेंटीमीटर एंड विथ इज इंक्रीज बाय 2 सेंटीमीटर. तो द न्यू लेंथ इज इक्वल टू डिक्रीज बाय 5 सेंटीमीटर 2x माइनस 5 माइनस 5 2x माइनस 10 एंड न्यू विथ इज इक्वल टू x इंक्रीज बाय 5 2 सेंटीमीटर x प्लस 2 न्यू विथ. Now resulting जो इसका perimeter कितना दिया हुआ 74. Now the perimeter is equal to l plus b. तो 74 is equal to 2 bracket में ये length कितनी है 2x minus 10 plus x plus 2. तो 74 upon 2 is equal to 3x minus 8. Cutting over 2 ones are 2 37 is a. तो 37 is equal to 3x minus 8. तो 37 plus 8 is equal to 3x. 45 is equal to 3x, then x is equal to 45 upon 3, तो x is equal to 15 सेंटीमीटर. तो अभी इसमें width कितनी है? Width कितना is original width is equal to 15 सेंटीमीटर and length is equal to 2x minus 5. तो 2 bracket में x कितना 15 minus 5, 15 to the 30 minus 5. Equal to 25 centimeter. It is the 11th sum. X 5 less than twice the number, twice the width. New length may decrease by 5, increase by 2, then result. Next 11th sum done. Now 12th. The sum of the three consecutive numbers is 57, find the number.
व्हेनेवर देयर इज अ कंसेक्यूटिव नंबर्स तो डिफरेंस कितना है कोई भी कंसेक्यूटिव नंबर्स का ऑड नंबर और इवन नंबर का टू डिफरेंस है तो इसमें क्या करते हैं कोई भी नंबर कंसेक्यूटिव टू टू ऐड करते हैं तो नाउ लेट द थ्री कंसेक्यूटिव नंबर्स एक्स एक्स प्लस टू एंड एक्स प्लस फोर राइट नाउ तीनों का अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि तीनों का टोटल सम ऑफ दिस नंबर तो एक्स एक्स प्लस टू प्लस एक्स प्लस फोर इज इक्वल टू 57 एक्स प्लस एक्स प्लस एक्स टू थ्री एक्स प्लस सिक्स इक्वल टू 57 तो थ्री एक्स इज इक्वल टू 57 माइनस सिक्स तो थ्री एक्स इज इक्वल टू 51 एक्स इज इक्वल 51 अपॉन थ्री तो 17 नंबर तो फर्स्ट नंबर इज 17 है फर्स्ट नंबर 17 सेकेंड नंबर इज इक्वल टू 17 प्लस 2 इक्वल टू 19 एंड थर्ड नंबर इज इक्वल टू 17 प्लस 4 इक्वल टू 21 तो थ्री कंसेक्यूटिव नंबर 17 19 एंड 21 इज द आंसर राइट इसे प्लस 2 करने का इसे प्लस 4 करने का 12 सम नाउ 13 सम A man's age is 3 times that of the son's age. And in 12 years, he will be twice as old as his son's age. Find the what are the presents. So, we let the son's age is equal to x years. Abhi man ki age kitni hai? Iski 3 times hai. So, man's age is equal to 3x. Right? आफ्टर 12 इयर्स तो आफ्टर 12 इयर्स दोनों क्या हो जाएगी दोनों में 12 पर ऐड करने का 12 इयर्स सन्स एज इज गुड एक्स प्लस 12 इयर्स एंड मैन्स एज इज गुड 3x प्लस 12 इयर्स नाउ कि व्हाट इज द कंडीशन कि आफ्टर 12 इयर्स मैन विल बी ट्वाइस हिज सन्स एज तो मैन की कितनी है 3x प्लस 12 ट्वाइस सन्स एज सन की एज ही ट्वाइस तो 3x प्लस 12 इज इक्वल 2x 2 12 आर 24 ये 2x ये बच जाएगा माइनस हो जाएगा और 24 माइनस 12 नेक्स्ट इज इक्वल 12 इयर्स तो सन्स एज is equal to 12 years and man's age it is 3 times so 3 into 12 36 years right man's age 3 times is 36 years 10 13 now 14 now 14 is A man is 42 years old and a son is 12 years old. So look at a man's age 42 years and son's age 12 years. Right? But in how many years the age of the son be the half the age of the man? So in how many years to bataya nahi hai. So after x years. Kya aayega? After x years. वी डोंट नो द ईयर तो मैन्स एज कितनी हो जाएगी 42 प्लस एक्स इयर्स एंड सन्स एज कितनी हो जाएगी 12 प्लस एक्स इयर्स नाउ इन हाउ मेनी इयर्स द टाइम इसका क्या बोला है कि आफ्टर हाउ मेनी इयर्स द एज ऑफ द सन इज दिस 12 प्लस एक्स इज हाफ द एज ऑफ द मैन राइट अभी 2 ये बच जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा 2 12 प्लस एक्स इज इक्वल 42 प्लस एक्स 12 टू 24 प्लस 2x इज इक्वल 42 प्लस एक्स ये x ये बच जाएगा तो 2x माइनस x इज इक्वल 42 माइनस 24 x इज इक्वल 18
x is equal to 18. तो सब मैन के आफ्टर 18 इयर्स आंसर, अब 18 इयर्स इज द आंसर कि दिस वन इज द आंसर 14. नाउ 15 मैन कंप्लीटेड द ट्रिप ऑफ 136 किलोमीटर इन 8 आवर्स. सम पार्ट की ट्रिप है इसके ऊपर 15 किलोमीटर पावर एंड कवर्ड एंड रिमेनिंग 18 किलोमीटर पावर. फाइंड द पार्ट ऑफ द ट्रिप कवरिंग 18 किलोमीटर पर आवर. तो अभी इससे टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया है, टोटल डिस्टेंस कवर किया इसने 136 किलोमीटर, राइट. एंड टाइम इज इक्वल टू 8 आवर्स, यानी 8 आवर्स. तो पहले क्या करेंगे, डिस्टेंस कितना तो लेट द डिस्टेंस कवर्ड एट 18 किलोमीटर पर आर इक्वल टू x किलोमीटर, राइट. सो द देयरफॉर द डिस्टेंस कवर्ड एट 15 किलोमीटर पर आर इज इक्वल 136 माइनस x. सबसे टोटल डिस्टेंस 136 है, तो डिस्टेंस कवर्ड 18 किलोमीटर x एंड 15 किलोमीटर 136 माइनस x. नाउ टाइम टेकन बाय द मैन टू कवर x डिस्टेंस. अभी ये जो है इसका टाइम कितना है, 8 आवर्स है. अभी टाइम का क्या फॉर्मूला है, टाइम इज इक्वल डिस्टेंस अपॉन स्पीड. तो 18 किलोमीटर का क्या आएगा, x अपॉन 18 स्पीड, राइट, टाइम आवर्स t1 एंड दिस आर टू टाइम. दिस इज दूसरा है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, 136 माइनस x अपॉन 15 आवर्स. अभी टोटल टाइम इज 8 आवर्स, तो दोनों का टोटल कर देगा टाइम का. तो x अपॉन 18 प्लस 136 माइनस x अपॉन 15 इज इक्वल टू 8. अभी 15 एंड 18 एलसीएम इज 90, तो x अपॉन 18 मल्टीप्लाई बाय 90, 136 माइनस x अपॉन 15 मल्टीप्लाई बाय 90 इक्वल 8 मल्टीप्लाई बाय 90. तो 18 5 जा 15 6 जा 5x प्लस 6 ब्रैकेट में 136 माइनस x इज इक्वल टू 8 9 जा 720. फाइव एक्स कंटिन्यू 136 इंटू सिक्स माइनस 6x इक्वल टू 720. अभी माइनस x इज इक्वल टू ये बाजू जाएगा तो 720 माइनस 816, तो माइनस x इज इक्वल टू माइनस 96, तो x इज इक्वल टू 96 किलोमीटर. तो इसका आंसर क्या था, दिस इज डिस्टेंस कवर्ड सो द पार्ट ऑफ द डिस्टेंस एट 18 किलोमीटर पर आर इज इक्वल टू 96 किलोमीटर, ये आंसर 15. Next, 16 sum. The difference of the two numbers is 3. Do number ka difference kitna hai 3. The difference of their square is 69. To find the number. So the difference rahega na, to let the one number equal to x. तो दूसरा नंबर इसको प्लस करेगा x प्लस 3, तो अदर नंबर इज इक्वल टू x प्लस 3. अभी उसका कितना है, अकॉर्डिंग टू इसमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, डिफरेंस इन द स्क्वायर्स. तो अभी x प्लस 3 का स्क्वायर माइनस x का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना है, 69, राइट. तो अभी हम लोग इसका ये करेंगे स्क्वायर, तो x स्क्वायर प्लस 2 ए प्लस बी का स्क्वायर का फॉर्मूला कितना है, ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर,
ये फॉर्मूला राइट, ए स्क्वायर प्लस टू बी, तब इसका एक्स का स्क्वायर टू इंटू थ्री इंटू एक्स प्लस लास्ट का बी का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर राइट माइनस एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 69, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स कट हो जाएगा, ये एक मिनट थ्री का स्क्वायर थ्री टू दिक्स एक्स प्लस नाइन थ्री दाइन इज इक्वल टू 69, तो 6x इज इक्वल टू 69 माइनस 9, 6x इज इक्वल टू 16, x इज इक्वल टू 10, तो फर्स्ट नंबर इज वन नंबर इज इक्वल टू 10 एंड अदर नंबर इज इक्वल टू 10 प्लस 3 तो जाएगा 13 इज द आंसर। ये फॉर्मूला याद रखना, ए प्लस बी का स्क्वायर इज होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, ए स्क्वायर में एक्स का स्क्वायर टू ए कितना बी है ए बी मल्टीप्लाई और बी का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर आएगा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स एक्स सिक्सटीन सम। नाउ 17 17 सम द टू कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स, द टू कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स आर सच दैट वन फोर्थ ऑफ द smaller, one fourth of the smaller, that exceeds the minus, one fifth of the greater by one, find the number, two consecutive natural number, so let the two numbers are x and x plus one, no consecutive में क्या है one one का difference रहेगा, तो x और consecutive odd number even number में two two का difference, तो x x plus two आएगा। लेकिन इफ इट इज कंसेक्यूटिव नंबर्स एन एक्स एक्स प्लस वन एक्स प्लस टू टेन तब वन फोर्थ ऑफ द स्मॉलर, वन फोर्थ ऑफ द स्मॉलर इज इक्वल टू ये एक्स अपॉन टू वन फोर्थ ऑफ द स्मॉलर एंड वन फिफ्थ ऑफ द ऑफ ग्रेटर नंबर तो एक्स प्लस वन अपॉन फाइव वन फिफ्थ। अभी क्या पूछा है कि x वन फोर्थ ऑफ द स्मॉलर x अपॉन फोर x सिक्स वन फिफ्थ ऑफ द ग्रेटर बाय कितना है वन राइट टू, तो अभी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे फाइव एक्स माइनस फोर ये ब्रैकेट में x प्लस वन अपॉन ट्वेंटी फाइव हंड्रेड इक्वल वन, तो फाइव एक्स माइनस फोर एक्स माइनस फोर ये ट्वेंटी वन का ट्वेंटी इधर आ जाएगा x इज इक्वल माइनस फोर ये वन जो ट्वेंटी प्लस फोर x इज इक्वल ट्वेंटी फोर, तो द फर्स्ट नंबर इज ट्वेंटी फोर एंड अदर नंबर इज द आंसर इज एक तो ट्वेंटी फोर नंबर और अनदर नंबर इज ट्वेंटी फोर प्लस वन ट्वेंटी फाइव, तो दो नंबर इज ट्वेंटी फोर एंड ट्वेंटी फाइव सेवेंटी। नाउ एटीन नंबर एटीन सम थ्री कंसेक्यूटिव होल नंबर्स आर सच दैट थ्री कंसेक्यूटिव होल नंबर्स सच दैट इफ दे आर डिवाइडेड बाय फाइव थ्री एंड फोर रिस्पेक्टिवली द सम ऑफ द क्वेश्चन इज 40, तो लगभग लेट द थ्री कंसेक्यूटिव नंबर्स एक्स एक्स प्लस वन एंड एक्स प्लस टू राइट। नाउ इफ दे आर डिवाइडेड बाय फाइव थ्री एंड फोर रिस्पेक्टिवली मतलब एक्स अपॉन फाइव प्लस उसका तीनों का टोटल एक्स प्लस वन अपॉन थ्री प्लस एक्स प्लस टू अपॉन फोर इक्वल टू 40, इसका क्वेश्चन का आंसर क्या है 40, तो अभी फाइव थ्री एंड फोर का इसका एलसीएम कितना आएगा 60, तो अभी हम लोग 60 को सबसे मल्टीप्लाई करेंगे एलसीएम से, तो x अपॉन फाइव इंटू सिक्सटी एक्स प्लस वन अपॉन थ्री इंटू सिक्सटी एक्स प्लस टू अपॉन फोर इंटू सिक्सटी और इसको भी 40 को भी 60 से मल्टीप्लाई करेंगे सबको 60 से मल्टीप्लाई, तो 12 फाइव था 23 था 15 फोर था, तो 12x प्लस ये 20 ब्रैकेट में रहेगा ये ब्रैकेट में x प्लस वन रहेगा 15 ब्रैकेट में x प्लस टू इज इक्वल टू सिक्स फोर जैन ट्वेंटी फोर जीरो जीरो
तो 12x प्लस 20x प्लस 21 जा 20, 15x 15 जा 30 इक्वल टू 400. 12 प्लस 15 27x तो प्लस ये 20 तो 47x इज प्लस 50 इज इक्वल टू 400. तो 47x अभी ये प्लस 20 प्लस 30 ये 50 प्लस 50 ये बच जाएगा तो माइनस हो जाएगा माइनस 50. तो 47x इज इक्वल टू 3 2350. अभी इज एक्स इज इक्वल टू 2350 अपॉन 47. एक्स इज इक्वल टू क्या इसको हम डिवाइड करेंगे तो यह आएगा 50 आएगा. तो फर्स्ट नंबर इज 50, फर्स्ट सेकेंड नंबर इज 51 एंड अदर नंबर इज 52. सो द आंसर इज फर्स्ट नंबर इज 50, 50 प्लस 1 इज इक्वल 51 एंड थर्ड नंबर इज 50 प्लस 2 इज इक्वल 52. सो द थ्री कंसेक्यूटिव नंबर्स आर 50, 51 एंड 52. नेक्स्ट 19 sum. If the same number is added to the numbers 5, 11, 15 and 31, so the resulting numbers are in the proportion, right? तो लोग लाइक द नंबर बी एक्स, क्या है जो नंबर ऐड करने वाले क्या है एक्स है बराबर. अभी सेम नंबर इज एडेड तो सब में कौन सा ऐड किया नंबर ऐड किया 5 प्लस एक्स, एक नंबर 5 प्लस एक्स है, 11 प्लस एक्स हो जाएगा, 15 प्लस एक्स एंड 31 प्लस एक्स, राइट. तो अभी क्या पूछा है कि एक सेम नंबर हम सब में ऐड करेंगे तो दे आर इन प्रपोर्शन. प्रपोर्शन मीन्स क्या, दिस अपॉन दिस एंड दिस अपॉन दिस. तो 5 अपॉन एक्स अपॉन 11 प्लस एक्स, 15 प्लस एक्स अपॉन 31 प्लस एक्स, दे आर इन प्रपोर्शन, राइट. अभी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे 5 प्लस एक्स, 31 प्लस एक्स, 15 प्लस एक्स, 11 प्लस एक्स. अभी स्प्लिट मेथड 5 ब्रैकेट में 31 प्लस एक्स प्लस एक्स, 31 प्लस एक्स, 15 ब्रैकेट में 11 प्लस एक्स प्लस एक्स, 11 प्लस एक्स, तो ये आएगा 155 प्लस 5x 31x प्लस x स्क्वायर, 165 प्लस 15x प्लस 11x प्लस x स्क्वायर. अभी x पर कॉट हो जाएगा, राइट. तो अभी 31 प्लस 155 प्लस 36x इज इक्वल टू 165 प्लस 26x. अभी 26 को ये बदल लेंगे और 155 को ये बदल लेंगे, माइनस हो जाएगा और ये 165 माइनस 155 तो ये 10x इज इक्वल टू 10, तो x इज इक्वल टू 1. तो कौन सा नंबर ऐड करेंगे, 1 1 1 1 1, राइट, आंसर इज 1. देन अंडरस्टूड एवरीवन. नाउ लास्ट मूव ऑन टू 28 सम, लास्ट सम. Now the present age of the man is twice that of the son. इले son की age x है देखी और man की age, let the son say x years, man says is equal to twice. Twice means 2x years. 8 years के बाद the age will be in the ratio 37:4. Find the present age. तो अपना आफ्टर 8 इयर्स,
sun says is equal to x plus a, and man says is equal to 2x plus 8 years, right? अब इस पर रेशियो, तो आफ्टर दिस द एजेस ऑफ द इयर्स द एजेस दैट विल बी इन द रेशियो दिस. तो अभी मैन सेज की 2x अपॉन 8 अपॉन x प्लस 8 इज रेशियो 7 अपॉन 4, राइट? हाँ, देयर इक्वेशन इज दिस. कभी भी ऊपर मैक्स का एज देखेगा, नीचे सन का एज, बिकॉज ये 7 बड़ा रहता है, 7 मैक्स का एज. और ये अभी क्रॉस मल्टीप्लाई, 4 2x प्लस 8 इज इक्वल टू 7x प्लस 8, 4 टू जा 8x, 8 4 जा 32, ये 7x, 8 7 जा 56. अभी ये बाजू आ जाएगा 8x माइनस 7x, 56 माइनस 32, तो x इज इक्वल टू 4, 24. तो सन की एज कितनी है? और 24 इयर्स. सन सेज 24 इयर्स एंड मैन सेज ट्वाइस है, ट्वाइस, 2 इंटू 24 इज इक्वल टू 48 इयर्स. अंडरस्टूड एवरीवन? दिस इज ऑल अबाउट लीनियर इक्वेशन, सेकंड 14 बी एक्सरसाइज. बाय.